ये गाड़ी है हीरो की तरफ से ग्लैमर एक्स। तो ये गाड़ी का जो प्रॉब्लम आ रहे थे वो जैसे ऐसे ये सामने से ना आवाज़ आते थे। तो मैंने थोड़ा सोचा कि किस लिए ये आवाज़ आ रहा है। तो उसके बाद मैं देखा कि इसका जो ग्लू है ना, ये पट का जो ग्लू क्या कर ये ग्लू निकाल चुका है। इसके लिए ये हेडलाइट और इसके वजह से ये खटखट आवाज़ आता है। तो मैं क्या किया, एक टेप लगा दिया है यहाँ पर। वो जो टप के दोनों साइड चाटा होता है ना, वो टेप वो दोनों तरफ से जो ग्लू वाला जो टेप है वो लगा दिया है। तो अभी नहीं आ रहा है।